हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू मिनी ब्लॉग। और आज मैं आ रखा था अपने दादाजी के यहाँ और अभी मैं बैठ रखा था झूले में। तो सबसे पहले तो ये डॉग मुझ पर जब नमस्ते करने लग जाता है और इसका नाम था माइलो। तो अभी मैं झूल रहा था झूला और अभी ये डॉगी खेल रहा था पापा के साथ। तो क्योंकि मैं यहाँ पे पापा के साथ आया था और मैं आया था करीब 3 बजे के करीब आया था। तो कुछ देर इस डॉगी के करतब देखने के बाद मैं देखता हूँ कि अभी सनसेट भी हो रहा था। तो अभी मैं आ जाता हूँ छत में और फिर कुछ देर छत में रहने के बाद हम चल लेते हैं। तो आज के लिए इतना ही, बाय।